हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय चैनल इजी कुकिंग विद सोनाली। आज हम बना रहे हैं इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक तुलसी काढ़ा। बदलते मौसम और कोल्ड एंड कफ में बहुत ही हेल्पफुल रेमेडी। तो चलिए शुरू करते हैं तुलसी काढ़ा बनाने का प्रोसेस। तुलसी काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पर एक बर्तन रखेंगे और उसमें हम 1 गिलास पानी को अच्छे से उबलने देंगे। पानी जब उबलने लगेगा तब हम उसमें दूसरी चीज़ें डालना शुरू करेंगे। अच्छे से उबल गया है। अब हम इसमें ये तुलसी के धोए हुए पत्ते डालेंगे, एक अदरक का टुकड़ा, थोड़ी सी काली मिर्च, एक दालचीनी और 2 से 3 लौंग। अब हम लो मीडियम फ्लेम पर काढ़े को ढककर कम से कम 8 से 10 मिनट के लिए अच्छे से उबलने के लिए छोड़ देंगे। काढ़ा हमारा उबलकर रेडी है। ये 1 गिलास से लगभग 3/4 गिलास रह गया है। अब हम इसे छानकर ग्लास में ले लेते हैं और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। काढ़ा हमारा उबलकर रेडी है। अब हम इसे छानकर ग्लास में ले लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। गुनगुने काढ़े में हम 1 चम्मच हनी ऐड करेंगे। लीजिए, तैयार है हमारा इम्यूनिटी बूस्टिंग और बहुत ही हेल्दी काढ़ा। ये काढ़ा आप अपनी डेली डाइट में ऐड करिए, आपको बहुत फ़ायदे होंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस डे। हेल्दी काढ़ा। ये काढ़ा आप अपनी डेली डाइट में ऐड करिए, आपको बहुत फ़ायदे होंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस डे।